अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाईजान अपना नाम बताएं। नाम मेरा जी राना मोहम्मद तनवीर और ज़िला सियालकोट है, तहसील समड़ियाल का एक गांव है फरदोसपुरा, वहाँ पे हमारा ये फार्म है। आप कब से ये फार्मिंग कर रहे हैं और किसकी तरफ देख के आप इस फार्मिंग में आए? ये सर तकरीबन फार्मिंग आप कह लें तो मैं 5-6 साल से कर रहा हूँ। पहले भी करते रहे हम फार्मिंग, बीच में कोई छोड़ दी थी 7-8 साल, स्पेस दे के फिर स्टार्ट किया है। फार्मिंग देख के तो किसी की तरफ क्या करनी थी, शुरू से ही फार्मिंग का मुझे शौक़ था और शौक़ को ही आगे बढ़ाता रहा हूँ कि आगे चलता रहे। शौक़ में जब शौक़ के साथ साथ पैसे आने शुरू हो जाते हैं ना बंदे को, तो फिर वो शौक़ के साथ साथ बिज़नेस भी बन जाता है। पहले तो स्टार्ट में मेरा शौक़ था तो मुझे अर्निंग शुरू हो गई। तो स्टार्ट में बंदे को किसी चीज़ का भी नहीं पता होता, डर होता है एक दिल में कि यार को आप किसी को कहेंगे ना 400 रुपये का अंडा, वो आपसे हंसना शुरू हो जाएगा। आप किसी को कहेंगे 50 रुपये का अंडा, बंदे हंसने शुरू हो जाते हैं। डरता है क्यों, किया नहीं होता। स्टार्ट में ये मसले आते हैं बंदे को। फिर जब बंदा खुद उस लेवल पे, उस स्टेज पे चला जाता है, फिर वो चीज़ें बंदे को याद भी आती हैं और हकीकत भी लगती हैं कि अभी मैं इधर बैठा हूँ, अभी 400 रुपये का अंडा भी हम सेल करें तो मिल नहीं रहा है। सर इस फील्ड में फ्रॉड की नोयत क्या है? सर फील्ड कोई भी हो, चाहे पोल्ट्री की है, किसी चीज़ की भी है, फ्रॉड बंदे को देखे कुछ फ्रॉड लगाने वाले होते हैं और ज़्यादा कस्टमर का कसूर होता है। वो खुद ही फ्रॉड अपने आप को लगवाता है। देखें बिज़नेस के लिए लोग पाकिस्तान से अमेरिका चले जाते हैं, अपना इंग्लैंड चले जाते हैं, कितनी दूर चले जाते हैं। इधर लोग चाहते हैं कि मैं बिज़नेस भी करूं और सिर्फ फ़ोन के ऊपर मेरा बिज़नेस हो जाए, और जब फ्रॉड हो जाएगा उसके ज़िम्मेदार कौन है? जी मैंने आपकी वीडियो देखी थी, मुझे फ्रॉड हो गया। पर देखें आपने एक वीडियो देखी है, वो तो आपको नहीं कह रहा कि आप वीडियो से फ़ोन उठाएँ और उसको करने। अब प्रॉपर बंदे के पास जाएँ, उसकी ब्रीड देखें, वो पसंद आए पैसे दें ले लें, अगर नहीं पसंद आई तो अपना एडवांस वापस लें, चले जाएं। अगर आप खुद ही घर से हिलेंगे, हिलजुल कराएंगे नहीं, अपने आप को पसंद ही नहीं करेंगे, किसी के पास जाऊं कुछ देखूं नहीं देखूं, फिर तो फ्रॉडिये को टाइम मिल जाता है। वो कहता कोई इशू नहीं है, फ्रॉड लगा दो। कुछ बंदों को फ्रॉड लगते हैं, ज़्यादा बंदे फ्रॉड ना भी लगे तो रोते हैं कि मुझे फ्रॉड लग गया। देखें अभी आप किसी को कहते हैं कि मैंने आपको अंडे दिए हैं, इसमें से 75% आपको गारंटी दे रहे हैं। जी गारंटी होती है 7वें दिन 8वें दिन आप बताएं कि इतने अंडे आपके अनफर्टाइल हैं, आपको 1 महीने के बाद याद आया कि मुझे फ्रॉड लग गया। फ्रॉड इसमें कम होता है, लोग ज़्यादा अपने आप पे कर लेते हैं कि मुझे फ्रॉड लग गया। अब 7वें दिन अगले बंदे को बताएं, फिर वो रोते रहते हैं। वो टैग किसको करते हैं? चैनल वाले को और फार्मिंग वाले को। अपनी ज़िम्मेदारी को पूरी तरह नहीं निभाते, और जिसने हरकत नहीं करनी उसको तो ज़ाहिर सी बात है फ्रॉड लगना ही लगना है। सर आप ये बताएं इस ब्रीड का फ्यूचर क्या है? लाइट सुसेक्स ये तकरीबन 2-2.5 साल से इसका मैं कर रहा हूँ। स्टार्ट में तो देखें कहने की बात तो मैं आपको प्रूफ के साथ भी बता सकता हूँ कि स्टार्ट में 35-40 रुपये का, जो अभी बड़े बड़े मेरे दोस्त हैं फार्मर हैं, मुझे तरले करते थे कि सेल कर दें। फ्यूचर में ब्रीड अभी मिल ही नहीं रही। इतना फ़ोन आता है कि खुद मैं तंग हो जाता हूँ कि यार जवाब दे देंगे। अगर दिन में 200 कॉल आई है तो बीच में से 75 कॉल इसकी होती हैं क्योंकि अंडा इतना महंगा और इसका चूज़ा इतना महंगा क्यों है? आप क्या कहते हैं इसके बारे में? मैं इसके बारे में आपको थोड़ी सी मिसाल देना चाहूँगा। एक वो पता नहीं अभी सही है कि नहीं, वो कहते हैं लाल की कीमत जोहर जाने। क्या कहते हैं? अभी जिसको बेचारे को पता ही नहीं है, जिसने अब वीडियो तक रहना है, बिज़नेस ही नहीं किया। एक बंदा बिज़नेस कर रहा है गाड़ियों का, उसको आप अंडा आप कहेंगे 400 रुपये का, उसने तो हंसना है। और जिसको इसकी कीमत का पता है कि बंदे हकीकत, क्या आपको मैं ये प्रूफ दे सकता हूँ कि मुझे सिफारिश डलवाई है अंडे लेने के लिए एक बंदे ने, अंडे 400 रुपये में भी सिफारिश के साथ दिया है। नहीं सर ये क्यों महंगा है आप बताएं ना, ये महंगा देखें ना, ब्रीड होती है ना, एक सबसे पहली फेमस, फिर उसके बाद इम्पोर्टेड और फेमस। जिस वक्त आप कोई चीज़ बाहर से लेके आएंगे ना तो महंगी होगी। आपके पास इसके इस वक्त कितने एग आ रहे हैं डेली बेस पे? तकरीबन मेरे ख्याल से राउंड बोट आते होंगे 18-20 कमर्शियल के आते होंगे, और 8-9 के करीब हेरिटेज के आते होंगे। वो गलती कताई हो तो माफ़ी चाहता हूँ कि मैं खुद अंडे नहीं उधर से उठाता, हमारा वर्कर है वो उठा के रखता है। और क्या आप इनको सेल करते हैं या अपना हैच आपने लगाया हुआ है? हमने खुद अपना इनक्यूबेटर अभी पहले लोगों को बड़े दिए हैं,
अभी हम खुद से जो है ना हैचिंग करा रहे हैं। अभी कल भी मेरा एक जो है ना फ्रेंड समझ लें, कस्टमर समझ लें, बड़े दिन के बाद उसकी कॉल आई है। उसने मुझे कल कहा जी आपकी ज़ात से हमें बड़ा फ़ायदा हुआ है। मैंने कहा, उसने कहा आपसे अंडे लिए थे, ब्रीड तैयार किए हैं मैंने, को 3-4 लाख मैंने कमाए, आगे जिसको भेजे हैं मैंने उन्होंने भी बड़े पैसे कमाए हैं। इसलिए हम आपसे पहले मशवरा करते हैं कोई भी काम करने से। इसमें से उसने कमाए हैं और कह रहा है कि बहुत अच्छा प्रॉफिट है इसमें। लोगों को बहुत ज़्यादा हमने बिज़नेस कराया, क्योंकि इंक्यूबेटर सेल करते हैं वो फिर साथ में इंक्यूबेटर हम देंगे तो एक कौन देगा। पर अभी मजबूरी है, आपको पता, हमें भी नहीं, कहीं मार्केट में तो जानवर मिल ही नहीं रहा। मेन चीज़ें देखें, महंगी सस्ती की बात नहीं होती, जिसको जिस चीज़ की कदर होती है ना, चाहे महंगी हो चाहे सस्ती हो, उस चीज़ से इशू नहीं होता, मिलनी तो चाहिए ना। सर जी, एक बंदा नया इस फार्मिंग में आता है, आप उसको क्या मशवरा देंगे कि वो इस बिज़नेस को कैसे स्टार्ट करे ताकि वो समझ कर इसमें से अच्छी अर्निंग कर सके? वो देखे ना, कोई भी नया बिज़नेस शुरू करता है ना, तो थोड़ी सी आपको बताता हूँ, तजर्बा जो होता है ना, उसने क्या या टाइम ज़ाया करें लभदा है, या वक्त ज़ाया करें लभदा है, या पैसे ज़ाया करें लभदा है। तो आप तजर्बा लेना चाहते हैं ना, बिज़नेस को थोड़े से शुरू करें। क्यों, अगर आपको देखें हर 5 एक बंदे बिज़नेस स्टार्ट करते हैं ना, पाँचों एक जैसा मुकद्दर नहीं होता। किसी को उसी जगह पे से अल्लाह इतनी बरकत डाल देता है कि नीचे से ऊपर चला जाता है, किसी को वहाँ से ही बरकत नहीं पड़ती। देखें, जो अल्लाह को मंजूर होता है वही है। नफ़ा नुकसान बंदे के हाथों में नहीं है, अल्लाह के हाथ में है। 5 में से दिल करें 2 कामयाब हो जाएं, 3 नाकाम हो जाएं। आप इतनी रेशो रख के करें कि अगर आप नाकाम भी हो जाएं तो आपको मसला ना हो। थोड़े से स्टार्ट करें, अगर फ़ायदा होना शुरू हो जाता है फिर किसी से पूछने की लोड़ ही नहीं होती। जब पैसे आने शुरू हो जाते हैं खुद ब खुद ही बंदा सियाना हो जाता है। आपका किसी को गाइड करने में क्या किरदार होगा अगर कोई बंदा आपसे रब्ता करे? बिल्कुल जी, गाइड करेंगे, प्रॉपर गाइड करेंगे। पर जो हमारा व्यूवर है उसको थोड़ा हौसला भी लेना चाहिए, और प्रॉपर जो समझ, वीडियो देख के नहीं समझ सकता, मैं उसको क्या समझाऊंगा। हमारा चैनल है के टी फार्मिंग गुरु के नाम से, उधर हमने तकरीबन वीडियो लगाई होती हैं। अगर फिर भी कहीं किसी को समझ नहीं आती तो व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज कर दे, मैं सुन के उसको रिप्लाई कर दिया करूँ, यही कर सकता हूँ। तकरीबन उधर हम तमाम वीडियो डालते हैं फार्मिंग के रिलेटेड जो होती हैं और इंक्यूबेटर के रिलेटेड, जिनसे बिल्कुल आप आसानी से समझ सकते हैं। जी, तो व्यूअर्स, राणा साहब ने बड़े अच्छे तरीके से आपको फार्मिंग को स्टार्ट करने का, फार्मिंग में रहने का, हौसले और हिम्मत के हवाले से, और फिर टेक्निकल के तौर पे आपको समझाने के हवाले से भी बता दिया कि आप इनके चैनल पे जाके सारी चीज़ों को प्रॉपरली समझ सकते हैं। इसके साथ ही अपने मेज़बान हाफ़िज़ इकराम को दीजिए इजाज़त। मुलाकात होगी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह ने